हेलो फ्रेंड, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस आर के मोबाइल सॉल्यूशन में। आज हमारे पास एक हैंडसेट आया है जो कि हॉनर प्ले का हैंडसेट है। ये कम्प्लीटली अभी डेड कंडीशन में हैंडसेट है। ये स्टार्टिंग में जब उनके पास हैंडसेट आया था तो उन्होंने कहा है कि इसमें बैकलाइट का प्रॉब्लम था। उन्होंने फ़ोल्डर इसमें लगा नहीं है, उन्होंने अलग से भेजा है। बैकलाइट का इशू था, उसकी वजह से उन्होंने फ़ोल्डर भी निकाल दिया है और चेंज करके देखा कि तब भी इसमें सेम कंडीशन में है। तो जो भी भाई काम करते हैं तो मैं उनसे कहना चाहूँगा कि जब भी आपके पास कोई हैंडसेट आता है, जो भी कोई भी प्रॉब्लम के लिए आता हो, तो पहले आप उसको अच्छे से फॉल्ट फाइंडिंग करें कि इसमें क्या प्रॉब्लम है, कहाँ से प्रॉब्लम है। तो देख सकते हो बोर्ड की कंडीशन इसमें काफ़ी आपको वीडियो में अच्छे से नज़र नहीं आ रहा होगा। इसमें अच्छा वो बैक साइड देख सकते हो, काफ़ी कुछ काम वगैरह नहीं है, लेकिन इसके जो पावर सेक्शन में उसमें काफ़ी हीट वगैरह दिया है, पेस्ट वगैरह डाल के पे जितने भी आईसी यहाँ पर है, पावर आईसी है, ऑडियो आईसी है, दो दो पावर आईसी है इसमें। तो इसमें काफ़ी पेस्ट डाल के हीट दिया गया है। जब तो उनका प्रॉब्लम तो सॉल्व नहीं हुआ है, लेकिन हैंडसेट कम्प्लीटली डेड हो चुका है। तो मैं आपको इसमें बता दूंगा, देख सकते हो यहाँ पे फ़ोल्डर भी उन्होंने भेजा है। तो देखते हैं ये हैंडसेट बनेगा कि नहीं बनेगा। तो इसमें कम्प्लीटली हम ट्रेस करेंगे इसका कहाँ से फॉल्ट है, कहाँ से नहीं। वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। तो सबसे पहले मैं आपको चेक करा के दिखा दूंगा। यहाँ पे मैं इसमें चार्जिंग पे भी लगाऊंगा, इसमें क्या कंडीशन है, कितना एम्पियर ले रहा है, कुछ शॉर्टिंग वगैरह है कि नहीं। मैं आपको डीसी में भी आपको चेक करा के दिखाऊंगा कि इसमें क्या रीडिंग ले रहा है। तो यहाँ पे मैं आपको फ़ोल्डर भी लगा के दिखा दूंगा कि हमारा हैंडसेट, नहीं तो आप बोलोगे कि नहीं इसमें बैकलाइट का ही इशू है। तो मैं आपको पहले स्टार्टिंग में मैं आपको यहाँ पे चार्जिंग लगा के दिखाता हूँ। आपके मन में कुछ भी अगर डाउट वगैरह रहा तो आप नीचे कमेंट में ज़रूर बताना। कोई भी प्रॉब्लम वगैरह है तो आप कुछ अगर पूछना चाहते हो तो पूछ सकते हो। अगर मेरे को व्हाट्सएप में मैसेज भी करना है, कॉल करना है, तो भी आप डायरेक्टली कॉल में, मैसेज में भी पूछ सकते हो। मैंने स्टार्टिंग में जो इंट्रो होता है उसमें नंबर दिया है। तो मैंने इसमें चार्जिंग पे लगाने के बाद देखा तो इसमें कोई भी इसमें एम्पियर वगैरह नहीं ले रहा, कुछ भी ना ही कुछ भी एम्पियर इसमें नहीं ले रहा है। तो मैं अब आपको डीसी में भी चेक करा के दिखाता हूँ कि इसमें डीसी में क्या रीडिंग ले रहा है। उसमें भी आपको पता चल जाएगा कि इसमें फ़ोन हमारा ऑन कंडीशन में है या नहीं। देख सकते हो मैंने यहाँ पे बूट केबल को लगा दिया है, और यहाँ पे देख सकते हो जैसे बूट केबल लगाता हो ये ऑटो रीडिंग ले रहा है। 0.008 मिली एम्पियर हमारा ऑटो रीडिंग ले रहा है। तो इसकी ऐसे इस टाइप से अगर आपके पास हैंडसेट आता है तो आप समझ जाना कि हमारा कोई भी कैप वगैरह इसमें शॉर्टिंग नहीं दिखेगा। लेकिन यहाँ पे जो हमारा आईसी से है, जो आईसी के बॉल कभी कभी अंदर से, क्योंकि उन्होंने काफ़ी हीट वगैरह दिया है। थोड़ा सा वीडियो कट हो चुका था क्योंकि जब मैं काम कर रहा था तो लाइट चला गया, और वहाँ पे थोड़ा सा वीडियो का जो पार्ट है वो रिकॉर्डिंग नहीं हो पाया। तो यहाँ पे जितने भी, क्योंकि उन्होंने फेस डाल के काफ़ी हीट दिया, तो हो सकता है कि कोई बॉल वगैरह आपस में जुड़ गया हो। तो मैंने पावर आईसी को यहाँ पे ऊपर में जितने भी आईसी है जिस पर हीट दिया है उन्होंने, तो सारे आईसी को निकाल के रिवॉल्विंग कर देंगे। वीडियो को मैंने फास्ट फॉरवर्ड करके रखा है, नहीं तो एक्चुअली कैसा होता है, मैं अगर लंबा वीडियो बनाता हूँ तो आप लोग देखते नहीं हो, तो फिर लंबा वीडियो बना के कम्प्लीटली ट्रेस के साथ मैं 20-25-30 मिनट का भी वीडियो बना सकता हूँ एकदम कम्प्लीटली। तो आप उसमें से क्या करते हो, 2 मिनट, 3 मिनट, 1 मिनट देख के फिर चले जाते हो। तो फिर वीडियो में अगर अच्छा खासा रिस्पॉन्स नहीं आता है तो फिर वीडियो बनाने का भी मन नहीं होता है। तो यहाँ पे देख सकते हो मैंने पहले स्टार्टिंग में पावर आईसी को रिवॉल्विंग कर दिया है, और यहाँ पे दोनों आईसी को मैंने निकाल दिया है। इन सबको रिवॉल्विंग करने के बाद देखेंगे डीसी मशीन में क्या पोजीशन है, यहाँ पे कितना रीडिंग लेता है। तो चलो फटाफट से हम सारे आईसी को रिवॉल्विंग कर लेते हैं। वीडियो को मैंने फास्ट फॉरवर्ड करके रखा है।
तो जैसे पूरे आईसी को रिवॉल्विंग करने के बाद 3 आईसी को मैंने रिवॉल्विंग कर दिया है। करने के बाद हमारा जो रीडिंग है नॉर्मल आ चुका है। तो उन्होंने स्टार्टिंग में जब उन्होंने कहा है कि इसमें ग्राफिक्स का प्रॉब्लम है, तो मैंने ग्राफिक्स आईसी को भी रिवॉल्विंग कर दिया है। और अभी लाइट आईसी को यहाँ पे जो उनका मैं बाद में मैंने ट्रेस किया, तो मुझे जो कॉयल है, कॉयल में प्रॉब्लम लगा है कि इसमें कॉयल हमारा ओपन हो चुका है, जिसकी वजह से यहाँ पे उसमें ग्राफिक्स का इशू नहीं था, सिर्फ ओनली लाइट का इशू था। तो उन्होंने कहा है कि इसमें ग्राफिक्स और लाइट का प्रॉब्लम है, इसीलिए मैंने ग्राफिक्स आईसी को भी रिवॉल्विंग कर दिया है। तो चलो अभी जो फिर मैंने इसको ट्रेस किया तो पता चला कि इसमें जो हमारा ग्राफिक्स तो कम्प्लीटली बन रहा है। अब मुझे नहीं पता कि स्टार्टिंग में ग्राफिक्स का भी इशू था कि नहीं। चलो कोई बात नहीं, रिवॉल्विंग हो गया तो अच्छी बात है। तो बाद में ग्राफिक्स तो आ गया है लेकिन लाइट नहीं आ रहा था। तो यहाँ पे जो कॉयल है, कॉयल को मैंने चेक किया कि इसका जो कॉयल है ओपन हो चुका है, जिसकी वजह से तो मेरे पास दूसरा एक कॉयल मैं निकाल के लगा दूंगा। जब भी आप लाइट सेक्शन हो, ग्राफिक्स सेक्शन हो, उसमें से कॉयल चेंज करो या डायोड चेंज करो, तो आपको लाइट सेक्शन से ही और ग्राफिक्स सेक्शन से ही लगाना पड़ेगा। तो मैंने पहले से ही एक आईसी निकाल के एक कॉयल निकाल के रखा था, संभाल के पैकिंग करके मैंने रख दिया था लाइट सेक्शन का। तो मैं इसको इंस्टॉल करके फिर मैं आपको चेक करा के दिखाऊँगा कि हमारा सक्सेसफुली काम होता है कि नहीं होता है। तो फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हो, मैं एक बार आपको डीसी में रीडिंग दिखा देता हूँ। तो देख सकते हो मैंने यहाँ पे बूट केबल को मदरबोर्ड के साथ कनेक्ट कर दिया है। अभी मैं आपको डीसी में रीडिंग दिखाऊंगा। तो यहाँ पे देख सकते हो ये ऑटो 0.002 मिली एम्पियर ऑटो रीडिंग ले रहा है। तो उसमें कभी कभी क्या होता है, बूट केबल की वजह से होता है, और हमारे मदरबोर्ड में माइनर शॉर्टिंग की वजह से भी होता है। लेकिन वो उस कंडीशन में हमारा हैंडसेट कभी कभी चालू हो जाता है। तो आप देख सकते हो अभी हैंडसेट हमारा कम्प्लीटली आपको डीसी में दिख रहा है कि चालू हो चुका है। ठीक है, अभी मैं आपको बोर्ड को फिक्स करके दिखाता हूँ, इसमें फोल्डर वगैरह सारे चीज़ लगा के फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि हमारा हैंडसेट कम्प्लीटली रिकवर हुआ है कि नहीं। तो देख सकते हो यहाँ पे जो कॉयल है, कॉयल को मैंने चेंज कर दिया है, आप देख सकते हो यहाँ पे। ठीक है, तो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, क्योंकि मैं जो भी वीडियो बनाता हूँ आपको कम्प्लीटली कुछ ना कुछ नॉलेज देने के लिए ही बनाता हूँ। अगर आपको इस वीडियो के थ्रू आपको थोड़ा सा भी हेल्प मिल जाए, आपके पास इस टाइप से कोई हैंडसेट वगैरह आए तो आपको थोड़ा सा भी मदद मिल जाए तो अच्छा है। तो बोर्ड को फटाफट से फिक्स कर लेता हूँ, फिर उसमें फ़ोल्डर लगा के मैं आपको चेक करा के दिखाता हूँ कि हैंडसेट हमारा ऑन होता है, कम्प्लीटली जो प्रॉब्लम था वो रिकवर हुआ है कि नहीं। देख सकते हो वही फ़ोल्डर है, कोई दूसरा फ़ोल्डर नहीं है, सेम वही फ़ोल्डर है। तो फ्रेंड देख सकते हो फ़ोन हमारा कम्प्लीटली ऑन हो चुका है। इसमें थोड़ा सा और एक इशू है, तो ये भी मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि इस टॉपिक के ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया है रियलमी के हैंडसेट के ऊपर। देख सकते हो अभी इसका डिस्प्ले चला गया है, देख सकते हो हल्का सा ब्लिंक हो रहा है। इस कंडीशन में अगर हैंडसेट आपके पास कोई भी हैंडसेट आता है तो आप डायरेक्टली इसका बूस्ट कॉयल को चेंज कर दो। इसके भी जो बूस्ट कॉयल सही से काम नहीं कर रहा, उसकी वजह से डिस्प्ले ब्लिंक हो रहा है। तो मैं इसके वीडियो ख़त्म होने के बाद मैं जब कस्टमर को दे दूंगा तब मैं कॉयल चेंज करके दूसरा वाला दे दूंगा, कि जो कि हमारा प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगा। चलो फ्रेंड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट और एक वीडियो में, तब तक के लिए